ये इंजेक्टर आप देख सकते हो बिल्कुल ओपन है ये इंजेक्टर, इसमें कोई इशू वगैरह नहीं है। इस तरह से आप इनको क्लीन भी कर सकते हैं। टैपेड अगर टाइट होता है ना फिर भी इसी तरह मसला करती है। अभी जो इसका फॉल्ट निकला है ना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबीय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। डियर फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे और मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको बेशुमार खुशियाँ अता फरमाए। फ्रेंड्स, ये गाड़ी है सुज़ुकी रावी, बोलान और कैरी डब्बा जो होते हैं ना, सेम ही इंजन है इसमें, और मेहरान का इंजन भी सेम इसी तरह का ही होता है। ये गाड़ी मॉडल कौन सा है? 2015 मॉडल गाड़ी है। इसकी कुछ दिन पहले मेरे ख्याल में 1 मंथ हो गया होगा, 20 से 25 दिन या 30 दिन हो गए होंगे, हमने इसकी ट्यूनिंग की थी। गाड़ी पहले मिसिंग कर रही थी, काफ़ी ज़्यादा मिसिंग कर रही थी। फिर गाड़ी सही चलती रही है, गाड़ी सही चलती रही है। अभी जो गाड़ी है ना दोबारा से हल्की फुल्की मिसिंग भी करती है। जैसे इसको एक्सीलरेट करते हैं ना, एक्सीलरेटर पेडल प्रेस करते हैं, फटफट करती है, फिर आगे ऊपर जो है ना रेस सही लेने लग जाती है। एक तो ये मसला आ रहा है, और दूसरा मसला इसमें यह आ रहा है कि गाड़ी को जब सलफ लगाते हैं ना, जब गाड़ी गर्म हो जाती है तो उस टाइम गाड़ी जो है आरपीएम हाई हो जाता है। हालांकि सीन ये होता है कि जब गाड़ी ठंडी होती है तो आरपीएम हाई हो जाता है, जब गाड़ी हल्का सा, जब कूलेंट का टेम्परेचर हाई होता है तो हल्की सी जो है वो आइडल पर आ जाती है, 900 आरपीएम पर आ जाती है। लेकिन इसका जो मसला है ना वो उल्टा ही है। अभी गाड़ी को मैं सलफ लगाता हूँ, फिर ना मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये मसला कब से आ रहा है गाड़ी में? 15 दिन हो गए हैं। कोई सर्विस वगैरह करवाई है या कोई मैकेनिक का काम करवाया हो? कोई हेड गैस की गाड़ी टेम्परेचर उठा रही हो? टेम्परेचर उठा रही थी गाड़ी जो है ना, टेम्परेचर उठा रही थी। मैकेनिक को चेक करवाया तो फिर आपने? मैकेनिक को चेक नहीं करवाया भाई ने। अभी इग्निशन ऑन करते हैं, चेक इंजन लाइट आ रही है। गाड़ी को मैंने सेल्फ लगा दिया है, गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। मीटर में आप देख सकते हो चेक इंजन लाइट नहीं आ रही। अगर कोई इसका सेंसर ख़राब होता तो चेक इंजन लाइट लाजमी आती है। वैसे मैं आपको अभी चेक करवा देता हूँ। मास एयर फ्लो सेंसर का कनेक्टर मैं उतारता हूँ, इनटेक का उतार लेता हूँ। चेक इंजन लाइट अभी आ जाएगी मीटर में, ये आ गई है। ये चेक इंजन लाइट ऑन हो गई। अगर इसका कोई सेंसर ना वर्क कर रहा होता ना, इसकी चेक इंजन लाइट आ जाती। अभी जो है चेक इंजन लाइट ऑफ हो गई है। ये फ्रेंड्स आप देख सकते हो। अभी सबसे पहले जो हम इसे डायग्नोस करेंगे ना, एक तो इसके टैपेड कवर में से भी आवाज़ आ रही है, टाइमिंग कवर जो होता है, और टैपेड कवर में से भी आवाज़ आ रही है। और दूसरा जो है ना, सबसे पहले जो है ना इसकी कोयलें चेक करेंगे। कोयलें जो हैं वो सफ़ार कर रही हैं, सही तरह से लगी हुई हैं कि नहीं। उसके बाद इसके इंजेक्टर चेक करते हैं, मैनुअली ना इसका फॉल्ट डायग्नोस करते हैं। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। तो अगर कोई भी गाड़ी मिसिंग कर रही होगी ना, इस तरीके से जो है अगर आप गाड़ी को डायग्नोस करेंगे तो इंशाल्लाह मसला जो है वो आपकी समझ में भी आ जाएगा और हल भी हो जाएगा। ये जो है ना फ्रेंड्स, पहले इसकी कोयलें चेक कर लेते हैं, कोयलों की वायरें, ये जो डिस्ट्रीब्यूटर से आ रही हैं, ये वायरें तो नहीं निकली हुई। बाद दफ़ा ये वायरें निकली होती है ना, गाड़ी मिसिंग भी करती है, आरपीएम डाउन कर जाती है, लेकिन इसका आरपीएम जो है हाई है। आइडल एयर कंट्रोल वाल से हम इसका आरपीएम जो है 900 पर करेंगे। अभी 1200-1300 पर है। ये कोयल वाली जो वायरें हैं ना, ये बिल्कुल ओके लगी हुई है, इनका मसला नहीं है। अभी एक इंजेक्टर का ग्रिप डिस्कनेक्ट करते हैं, देखते हैं कि इंजन जो है वो स्लो होता है कि नहीं होता। सबसे पहले उतारेंगे तीसरे इंजेक्टर का। इंजन वाइब्रेट करने लग गया, ये फ्रेंड्स आप देख सकते हैं। ये सिलेंडर जो इसके है ना प्रॉपर वर्क कर रहा है, इसका प्लग भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। और अभी जो है दूसरे इंजेक्टर का ग्रिप मैं डिस्कनेक्ट करता हूँ, दोबारा से इंजन जो है वाइब्रेट करने लग गया, ये आप देख सकते हैं। ये दूसरे का भी मैंने लगा दिया है, इसका दूसरा इंजेक्टर जो है वो भी प्रॉपर वर्क कर रहा है। अभी तीसरा जो इंजेक्टर है ना वो चेक करते हैं, ये वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। अभी ये जगह इसको मैंने डिस्कनेक्ट किया है, अभी इंजन जो है वाइब्रेट ही नहीं कर रहा। इंजन को हल्का, हालांकि वाइब्रेट करना चाहिए तो आरपीएम जो है वो डाउन करना चाहिए था। टेस्ट लाइट लेकर आओ, चेक करो इसमें कंटिन्यूटी आ रही है कि नहीं। ये जो मसला अभी आ रहा है ना, आपके साथ शेयर करते हैं। बिल्कुल वायरों को ओके करो, आपस में ना लग जाए।
एक इसमें इग्निशन का करंट आएगा और दूसरी जो वायर है ना वो इसी से आएगी। ये जो आप ब्लैक वायर पे रेड धारी देख रहे हैं ना, ये वाली जो इसकी वायर है इसमें इग्निशन करंट है। और ये वाली जो आप वायर देख रहे हो ना ब्राउन वायर, बिल्कुल ब्राउन, इस पर कोई ब्लैक धारी नहीं है, ब्लैक धारी है। ये ब्राउन वायर पे ना ब्लैक धारी है, ये ईसीएम से आ रही है। चेक करो इसमें गैस लाइट ऑन होती है कि नहीं। आपस में ना लगे वायरें। इसमें फ्रेंड्स आप देख रहे हो इसमें जो है कंटिन्यूटी नहीं आ रही। हल्की सी रेस दो, एक्सेलरेट करो गाड़ी को हल्का सा, बस बस। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स, गैस लाइट जो है ऑन नहीं हो रही। अभी इस तरह करो, इसमें चेक करो इग्निशन करंट आ रहा है, एक वायर निकाल लो। तो फ्रेंड्स इसमें जो है ना इग्निशन का करंट नहीं आ रहा, या जो हमारी टेस्ट लाइट है ना वो ही ख़राब है। टेस्ट लाइट पहले चेक करके आओ। लड़का जो है अभी टेस्ट लाइट जो है चेक करने गया है। इधर से मैं आपको दिखाता हूँ। ये छोटा मोटा हमारा गैराज है। ये टेस्ट लाइट ऑन हो गई है, ले आओ। टेस्ट लाइट सही है, इसमें जो है इग्निशन का करंट नहीं आ रहा। पकड़ना मोबाइल, एक मिनट में खुद चेक कर लूँ इसको। इसी तरह से जो है ना फ्रेंड्स आप किसी भी गाड़ी को चेक कर सकते हो, चाहे वो EFI गाड़ी हो, चाहे वो मैनुअल गाड़ी हो। मैनुअल गाड़ियों में तो इंजेक्टर नहीं लगे होते, उसमें नब्ज़लें लगी होती है। ये वाली वायर जो है ना इसमें इग्निशन का करंट होना चाहिए, या तो फिर लड़के ने वायर नहीं सही लगाई थी। अभी जो है मैं आपको इधर ही चेक करवा देता हूँ। ये देख रहे हैं इसने वायर नहीं सही लगाई हुई थी, जिसकी वजह से टेस्ट लाइट जो है ना ऑन नहीं हो रही थी। अभी मैं ना आपको इसमें फालतू वाली वायर भी चेक करवा देता हूँ। ये देख रहे हैं इसमें जो है पल्स आ रहा है। अभी इसका हम प्लग खोलेंगे, प्लग चेक करेंगे और प्लग वाली वायर में करंट चेक करेंगे। अगर प्लग वाली वायर में करंट नहीं आएगा फिर भी गाड़ी जो है ये कनेक्ट डिसकनेक्ट करने से इंजन जो है वाइब्रेट नहीं करेगा। अभी इसमें कंटिन्यूटी आ रही है, आप देख सकते हैं। मैं मज़ीद नज़दीक करके भी आपको दिखा देता हूँ। अभी इसकी प्लग वाली वायर में ना स्पार्किंग चेक करते हैं, करंट चेक करते हैं। शायद के कनेक्टर को हिलाया वगैरह इसमें कंटिन्यूटी आ गई हो। मैं इसका कनेक्टर लगाता हूँ, मैं इसका। ये हल्का सा फ़र्क इसमें आता है, हल्का सा। ये कहीं डिस्कनेक्ट करने से ना हल्का सा फ़र्क आता है। ये इसको लगा देते हैं और इसके ये वायर निकालते हैं, वायर करंट लगा रही है कि नहीं। वायर जो है ना इसमें करंट है वायर में। अभी साउंड सुनेगा आप। वायर का मसला नहीं है फ्रेंड, और ये वायर है भी शार्प। ये नोज प्लास को मार रही है, इधर नोज प्लास के ऊपर करंट मार रही है। ये देख रहे हो आप। बंद करो गाड़ी। जब इस वायर का आप करंट चेक करें ना, आपकी जो नोज प्लास है या प्लास है वो शॉर्ट नहीं होनी चाहिए। अगर मैं इसको हाथ लगा के बाहर निकालता ना, ये मुझे अच्छा खासा ना करंट मारती। अभी इसको है अच्छे तरीके से सोल्डरिंग करते हैं, इसको कवर करते हैं और फिर लगा कर चेक करते हैं। पहले इसका प्लग मैं खोल के ना चेक कर लेता हूँ। इसका प्लग जो है ना वो अभी रिमूव कर रहे हैं, बाहर निकाल कर ना प्लग की सिचुएशन कंडीशन जो है ना वो आपको चेक करवाता हूँ। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो प्लग जो है ना बिल्कुल ओके है, प्लग का कोई मसला नहीं है। प्लग इसका क्लीन है। दूसरा प्लग इसका निकालो। अब बाज़ दफ़ा ना ज़्यादातर ये जो सुज़ुकी रावी है ना और कैरी डब्बा जो है और मेहरान भी होगी, इनका ज़्यादातर जो हेड है ना उसमें मसला आ जाता है। गाड़ी मिसिंग करने लग जाती है, अप एंड डाउन करती है RPM। और दूसरा जो है ना, अगर आप ये चीज़ चेक करते हैं ना
आप इसके प्लग और इसके इंजेक्टर जो है सिलेंडरों में चेंज करके ना आप चेक कर सकते हैं। जैसे अभी हमारा फर्स्ट सिलेंडर जो है वर्क नहीं कर रहा, इसका प्लग और इंजेक्टर जो है हम दूसरे सिलेंडर में लगाएंगे। पहले प्लग लगाएंगे, अगर प्लग में इशू होगा तो फिर जो दूसरा सिलेंडर है वो भी वर्क नहीं करेगा इंजेक्टर ग्रिप डिस्कनेक्ट करने से। अगर प्लग में मसला नहीं होगा, पहले इंजेक्टर ग्रिप जैसे डिस्कनेक्ट करेंगे वो वैसे का वैसे ही रहेगा जैसे पहले इशू कर रहा था। अभी दूसरा खोलो इसका प्लग, इसका जो दूसरा प्लग है ना निकालो भाई। दूसरे प्लग की भी सिचुएशन में आपको चेक करवा देता हूँ। ये भी प्लग इसका सही है फ्रेंड्स। ये आप प्लग देख रहे हैं, ये प्लग थोड़ा ब्लैक है और वो वाला जो प्लग है ना थोड़ा रेड है। ये इसलिए ब्लैक है, इसका सिलेंडर नहीं वर्क कर रहा सही तरह से। अभी ये वाला प्लग लगाओ दूसरे नंबर में, पहले ही सिलेंडर में, हाँ इसी में लगाओ। प्लग जो इसके थे ना फ्रेंड्स वो मैंने चेंज कर दिए हैं। इसकी वायर जो फर्स्ट वायर थी करंट वाली वो भी मैंने ओके कर दिया है, जैसा कि अभी इस वायर को आप देख सकते हो। अभी गाड़ी को सेल्फ लगा कर चेक करते हैं। हाँ लगाओ सेल्फ यार। अभी इसका जो फर्स्ट नंबर का इंजेक्टर है ना सेम वही मसला है, इसमें कोई भी फ़र्क नहीं पड़ा। ये देख रहे हो आप, ये हल्का सा फ़र्क पड़ता है बस। अच्छा दूसरे का निकाल रहा हूँ कनेक्टर। अब पहले सिलेंडर वाला प्लग दूसरे सिलेंडर में मैंने लगाया था। गाड़ी बंद करो। अभी जो इसका सीन है ना, इंजेक्टर को मैं कनेक्टर लगा के ग्रिप लगा के अलहदा से इसे बैटरी से करंट दे के ना चेक कर लूँगा ये वर्क कर रहा है नहीं। ये वर्क भी कर रहा हुआ, फिर इस इंजेक्टर को जो है ना मैं दूसरे की जगह पर लगाऊंगा और दूसरे को पहले की जगह पर। ऐसे जो है ना हमें इसके हेड के सिलेंडर का पता चल जाएगा। इसके इंजेक्टर का जो कनेक्टर था ना वो मैंने लगा दिया अलहदा। इस वायर को ग्राउंड किया है, इस साइड वाली वायर को, और इस साइड को जो है करंट दे रहे हैं। इस वायर में करंट है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये इसमें करंट है, ये भी देख रहे हैं आप। अभी ये जो है ना आवाज़ देगा, साउंड देगा, कटिक कटिक करेगा। ये अभी आप सुन रहे होंगे इसका साउंड। ये इसके इंजेक्टर ठीक है, इसके सिलेंडर में ही मसला है। इस तरह से जो है इंजेक्टर आप चेक कर सकते हो, नहीं तो इस इंजेक्टर को इस दूसरे इंजेक्टर में लगा कर चेक कर लेते हैं, हम ना बिल्कुल सेटिस्फाई हो जाएंगे। ये इंजेक्टर वर्क कर रहा है, बस इंजेक्टर की जो है ना चेंजमेंट कर रहे हैं। इसके जो इंजेक्टर्स हैं ना फ्रेंड्स वो मैंने ओपन कर लिए हैं। इसके इंजेक्टर मैंने रिमूव किए, ये भी सामने आप देख रहे हो, ये पड़े हुए हैं इंजेक्टर इसके। ये इसका फर्स्ट इंजेक्टर है, ये सेकंड और ये थर्ड इंजेक्टर है। इंजेक्टर अभी क्लीन भी करने लगा हूँ मैं, इंजेक्टर क्लीन करूँगा वो भी आपको दिखाऊँगा। अभी जो है ना फ्रेंड्स इसके इंजेक्टर जो है ना अभी मैं वॉश करने लगा हूँ। इंजेक्टर की आप कंडीशन देख सकते हो। और इंजेक्टर जब आप वॉश करने जब भी आप इसके इंजेक्टर वॉश करेंगे ना, इसके ये जो रिंग है ना आप इसके रिमूव कर लेंगे। अगर रिंग लगे रहेंगे आप ऐसे वॉश करेंगे तो इसके रिंग फूल जाएंगे। जैसे ही आप इसको रेल में बिठाएंगे तो इधर से जो है जैसे सेल्फ लगाएंगे इधर से ये जो है ना पेट्रोल लीक करेंगे इस साइड से, सॉरी इस साइड से। तीनों इंजेक्टरों को जो भी है ना वॉश करते हैं। इनके ऊपर मैंने नंबरिंग लगा दी है। ये 1 नंबर इंजेक्टर है मेरे ख्याल में, ये 2 नंबर और ये 3 नंबर इंजेक्टर है। ये लिखा हुआ भी है इनके ऊपर, ये 3 लिखा हुआ है ताकि इंजेक्टर जो है मिक्स ना हो जाए। ये इसका 1 नंबर का इंजेक्टर है और इंजेक्टर के ऊपर मैंने मेंशन भी किया है, ठीक है फ्रेंड्स। और अभी जो है हम इसको वॉश कर रहे हैं। ये इंजेक्टर आप देख सकते हो बिल्कुल ओपन है ये इंजेक्टर, इसमें कोई इशू वगैरह नहीं है। इस तरह से आप इसको क्लीन भी कर सकते हैं। ये इंजेक्टर की वीडियो मैंने इसलिए आपको दिखाया है कि ये इंजेक्टर बिल्कुल ओके वर्क कर रहा है। ये देख रहे हैं आप फ्रेंड,
इंजेक्टर बिल्कुल ये ठीक है। इसके इंजेक्टर वॉश किए हैं अभी, अंदर और बाहर से दोनों साइडों से वॉश किए हैं। पहले आप देख सकते हो इनकी जो कंडीशन है वो देखने वाली भी नहीं थी, बिल्कुल ओके वॉश किए हैं। अभी इन्हें लगा रहे हैं, गाड़ी में लगाते हैं। पहले की जगह पे दूसरे इंजेक्टर लगाएंगे और दूसरे की जगह पे जो है पहला इंजेक्टर लगाएंगे। इंजेक्टर लगाते हैं फिर मैं आपको दिखाता हूँ। इंजेक्टर जो है ना वो क्लीन करके लगा दिए। अभी गाड़ी को सेल्फ लगाते हैं, गाड़ी थोड़ा लंबा सेल्फ लेगी। मैप सेंसर इसका ओपन करके थ्रॉटल वाली स्प्रे इसमें चार्ज की थी। हाँ लगाओ सेल्फ, लंबा सेल्फ। बस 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 बस। अभी देख लेते हैं कि किसी इंजेक्टर से जो है पेट्रोल की लीकेज तो नहीं हो रही, क्योंकि ऊपर वाले जो रिंग है ना लीकेज कर जाते हैं पेट्रोल। ये अभी सही रिंग बैठ चुके हैं। ऑयल लगा के ना रिंग इंजेक्टर पर लगाए थे। हाँ लगाओ अब सेल्फ, रेस दो। होगी दो लगाओ सेल्फ। थोड़ी रेस दो। ये अभी इसके टाइमिंग कवर जो है ना उसमें से आप साउंड सुन सकते हैं, या तो टाइमिंग कवर से है या टैबलेट कवर से। छोड़ दो रेस। हल्की रेस दे के छोड़ो। दो, थोड़ी रेस दे के छोड़ दो। हाँ। अब जाके गाड़ी को रेस दें, देखिए कोई मिशन सीजन में फ़र्क आया कि नहीं। अभी गाड़ी जो है ना नाकिंग थोड़ी ज़्यादा करने लगी, अभी ठीक हो गई है। ये देखिए ना रेस हो गई, बिल्कुल उसी तरह है। 1 मिनट अब रेस नहीं देनी। अभी जो है ना मैं इसका फास्ट इंजेक्टर का कनेक्टर डिस्कनेक्ट करके चेक करने वाला हूँ। थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है, थोड़ा सा। ये देख रहे हो अभी साउंड चेंज हो गया है। इसके सिलेंडर में ही मसला है। बाद दफ़ा अगर इनटेक वाली साइड का या एग्जॉस्ट वाली साइड का टैबलेट अगर टाइट होता है ना फिर भी इसी तरह मसला करती है। अभी जो इसका फॉल्ट निकला है ना इसके हेड में ही मसला है। हेड के जो वाल है ना उनकी सील जो है वो लीकेज हो सकती है, जिसकी वजह से गाड़ी जो है इस तरह से मसला कर रही है। दूसरा और तीसरा सिलेंडर सही वर्क कर रहे हैं। पहले सिलेंडर के जो वाल हैं या टैबलेट है इसमें मसला हो सकता है, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ओके है गाड़ी। हल्का सा फ़र्क पड़ा है, इंजेक्टर क्लीन करने से ज़्यादा नहीं पड़ा, ये हल्का सा पड़ा। ये भी लगा दिया मैंने, ये हल्का सा। गाड़ी जो है ना बाद दफ़ा जो पानी है ना वो भी उबालने लग जाती है। ये अभी पानी के निशान देख सकते हो, इस साइड पे जो है ना ये पानी का निशान है, ये आप देख सकते हो। अभी मुझे उन्होंने बताया कि कभी कभार गाड़ी 7 से 8 किलोमीटर जब चलती है ना इस पानी वाली कुप्पी से जो है ना पानी उबालने लग जाती है। नीचे भी आप देख सकते हो पानी है इसके, और इस साइड पे भी पानी है। गाड़ी का जो इंजन है ना वो ओवर हीट हो रहा है, जिसकी वजह से मिसिंग कर रहा है। हेड गैस्केट जो है ना वो वीक हो गया है इसका। ये गैस्केट रिमूव किया है तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये दरमियान में से जो है ना गैस्केट जो है वो ब्रेक हो गया है, जिसकी वजह से जो गाड़ी का फर्स्ट सिलेंडर है ना वो प्रॉपर जो है ना उसमें कंप्रेशर नहीं बन रहा था और गाड़ी जो है ना वो मिसिंग कर रही थी। अभी ये देख सकते हैं आप, गैस्केट जो है ना बुरी तरह से जो है ना जला पड़ा है। अभी जो फ्रेंड्स जैसा कि मैंने आपको इसका गैस किट दिखाया है ना, गैस किट इससे इंस्टॉल भी हो गया है। अभी गाड़ी को सेल्फ लगा करना, इसका जो पहला सिलेंडर जो वर्क नहीं करता था ना इंजेक्टर का ग्रिप डिस्कनेक्ट करने से, अभी जो है ना मैं आपको चेक करवाता हूँ। जैसे इंजेक्टर का ग्रिप उतारेंगे इंजन जो है ना वाइब्रेट करने लग जाएगा। हाँ यार लगाओ सेल्फ।
अब गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह आप देख सकते हो मिसिंग भी नहीं कर रही। गाड़ी को एक्सीलरेट करो। हो बस अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी जो है ना अभी मिसिंग भी नहीं कर रही। अभी मैं इसके तीसरे इंजेक्टर का ग्रिप उतारता हूँ, जैसे पहले मैंने आपको चेक कराया था फ्रेंड। ये इंजन वाइब्रेट करने लगा है, ये देख रहे हो, ये इंजन वाइब्रेट करने लगा। ये जैसे ही लगाऊंगा इंजन वाइब्रेट करना छोड़ गया। अभी दूसरे का उतारता हूँ मैं, ये इंजन वाइब्रेट करने लगा है। ये इसका दूसरे का भी लगा देता हूँ मैं। जब पहले का उतारते थे ना इंजन वाइब्रेट नहीं करता था, ये सिलेंडर काम नहीं कर रहा था। अभी इसका उतारते हैं, ये देखें, बहुत तेरी खैर, ये देख रहे हैं इंजन जो है ना काफ़ी वाइब्रेट कर रहे हैं। अभी इसका मैं लगा देता हूँ कनेक्टर। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो और नई वीडियो जो है ना वो आपको बआसानी मिल सके। अभी आप देख सकते हो फ्रेंड्स गाड़ी जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह ओके है। जैसे ही इसका मैं फर्स्ट इंजेक्टर का ग्रिप डिस्कनेक्ट करता हूँ तो गाड़ी जो है ना वाइब्रेट करने लग जाती है। ये देखें, अगर आपके पास भी इस तरह का मसला आता है ना, जैसे हमने स्टेप बाय स्टेप जो है ना इसको चेक किया है गाड़ी के फॉल्ट को, इस तरह से आप जो है ना इसे चेक कर सकते हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह। ना फ्रेंड्स इसके टाइमिंग बैरिक की और टैपेट कवर से जो पहले आवाज़ें आती थी वो ना वो भी नहीं है, बिल्कुल ओके है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी कोई नॉइस वगैरह इंजन में से नहीं आ रही, ना ही टैपेट कवर से और ना ही टाइमिंग कवर से, बिल्कुल ओके है अल्हम्दुलिल्लाह। इसका जो टाइमिंग बैरिंग था ना वो इसका रिप्लेस करा है मैकेनिक ने।